दुनिया की टॉप 5 फास्टेस्ट सुपर कार्स, जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। हाँ भाई सच में। और लास्ट वाली कार तो इतनी तेज है कि अगर वह किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले ना तो उसे आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी मेरी तरह एक कार और बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 5 पर आती है हेनेंसी वेनम F5, जिसकी टॉप स्पीड है 485 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 4 पर आती है बुगाटी चिरॉन सुपर स्पोर्ट 300 प्लस, जिसकी टॉप स्पीड है 490 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 3 पर आती है बुगाटी बोलाइट, टॉप स्पीड है 500 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है कोनिग्सेग जेस्को एब्सोल्यूट, टॉप स्पीड है 563